हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त जय किशोर शर्मा और आप देख रहे हैं ऑडियो बॉडॉल यूट्यूब चैनल। तो हमारे चैनल पर दोस्तों आप लोगों का स्वागत है दोस्तों। तो आज का जो हमारा वीडियो है दोस्तों, हमारे एक जो सब्सक्राइबर हैं उन्होंने हमको कमेंट किए थे, जिनका नाम है रजनीश कुशवाहा। ठीक है दोस्तों, तो ये खास करके उनके लिए वीडियो है, रजनीश जी के लिए एक वीडियो है। ठीक है, कि उन्होंने हमें कमेंट किया कि एक राइट साइड का बहुत तेज़ बजता है और लेफ्ट साइड में हमारा बहुत कम आवाज़ आता है। तो ये मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको मैं बताना चाहूँगा इस वीडियो में। ठीक है, और बहुत भाई बोलते हैं कि हमको कॉन्टैक्ट नंबर दीजिए, हम आपसे मिलना चाहते हैं, हम आपसे बात करना चाहते हैं। तो सॉरी दोस्तों, मैं इस यूट्यूब चैनल पे आपको मैं नंबर नहीं दे सकता हूं, लेकिन आप चाहे तो हमको कमेंट करने के साथ साथ अपना नंबर वहाँ छोड़ सकते हैं, हम आपसे संपर्क कर लेंगे। ठीक है, तो दोस्तों हमारे पास में बहुत सारा यहाँ पर पड़ा हुआ है बोर्ड जो हमारे पास अवेलेबल है। ठीक है, तो इसमें से मैं किसी एक बोर्ड के साथ में आपको मैं कनेक्शन करना सिखाऊंगा। कोई सा भी हो, एक चैनल बज रहा है एक चैनल नहीं बज रहा है, तो उसको आप कैसे सोल्व करेंगे। पहले प्रॉब्लम आपको पकड़ में आएगा तभी आप उसको सोल्व कर सकते हैं। अगर प्रॉब्लम आपको पकड़ नहीं आ रहा है तब उसका प्रॉब्लम भी सोल्व नहीं कर सकते हैं। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों। अगर आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम है तो ये वीडियो आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है। और हमारे शुरू करते हैं, और स्क्रीन पर आपको उनका कमेंट दिख रहा होगा। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों, इसमें हम आपका मैं 4440 है, इसके ऊपर आपको बताता हूँ, एग्जांपल बताता हूँ। इस तरीके से आप अपने फॉल्ट को पकड़िएगा। ठीक है, जैसे कि आप मान लीजिए आपके पास में ये 4440 है, आपके पास कौन सा बोर्ड है वो तो हमको पता नहीं है। आपको कौन सा एम्पलीफायर है आपके पास में हमको पता नहीं है। ठीक है, हमारे पास इतना सारा है, इसमें से मैं एक को मैं बताता हूँ, चाहे वो 4440 का हो या फिर 2030 का हो या फिर 280 5200 का हो या फिर आपका ये 3773 का हो, 3055 का हो, मतलब कोई सा भी एम्पलीफायर हो आपके पास में, प्रॉब्लम उसका जो सोल्व होना चाहिए वो तरीका ही आपको मैं बता रहा हूँ, जो कि आप इस वीडियो को देखेंगे पूरा तो आपको पता चल जाएगा। जैसे कि आपको कोई भी हो उसमें आपको यही चीज लागू होता है उसका प्रॉब्लम पकड़ने के लिए। ठीक है, तो आप क्या कीजिएगा, जैसे देख सकते हैं ये हमारे पास 4440 है, तो यहाँ पर जो हमारा इनपुट होता है दोस्तों, जो हमारा इनपुट होता है लेफ्ट राइट होता है, एक बेस ट्रेबल इसमें हमारा बना हुआ होता है, वहीं से हमारा इनपुट होता है। ठीक है, इसमें आपको समझ नहीं आ रहा है तो मैं एक काम करता हूँ, एक दूसरे 4440 ले लेता हूँ जहाँ पे आपको सिंपली समझ में आए, अच्छी तरह से समझ में आए। ठीक है दोस्तों, होता क्या है, जब भी आप एक चैनल पे आवाज आ रहा है एक चैनल पे नहीं आ रहा है, जैसे कि 4440 के दो चैनल यहाँ पे है, एक इधर है एक इधर है। ठीक है, तो होता क्या है कि आप जब इसको इनपुट दिया है यहाँ से और वैसे वायरिंग आप करते रहते हैं ना, उस समय में कोई भी शॉर्ट सर्किट होता है, तो आपका ब्लूटूथ से चल रहा है आपका, या फिर मोबाइल ऑक्स से आप चला रहे हैं, जिस चीज से भी चला रहे होंगे, तो आपका वहां से भी लेफ्ट राइट आपका खराब हो सकता है, या फिर आपका ये आईसी दोनों में से कोई भी एक आईसी जल सकता है। ठीक है, शॉर्ट लगने से जहां इसको लोड पड़ेगा उस जगह पे खराब हो जाएगा। और आप इसका आईसी भी चेंज कर लिए हैं फिर भी आपको वही समस्या आ रहा है, तो भाई इस स्थिति में आपको आपका ब्लूटूथ चला रहे होंगे तो दोस्तों इस तरीके का एक ब्लूटूथ कार्ड होता है, और भी बहुत ब्लूटूथ कार्ड होता है, लेकिन सबका कनेक्शन एक ही होता है। आपको वीडियो इसका नहीं देखे होइएगा तो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या फिर आप कमेंट कीजिए तो मैं आपको इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। ठीक है, जैसे कि देख लीजिए यहाँ से हमारा जो ब्लूटूथ कार्ड है दोस्तों, इसमें हमको यहाँ से लेफ्ट राइट आउटपुट होते रहता है। ठीक है, तो जैसे इसको लेफ्ट राइट इसको आउटपुट होते रहता है, जो आप कनेक्शन इसमें करके रखे हैं, तो आप क्या कीजिएगा, ये लेफ्ट है ये राइट है समझ लीजिए, और यहाँ पर ये लेफ्ट है ये राइट है। ठीक है, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लेफ्ट है या राइट है, तो आप इसको लेफ्ट वाला अगर बज रहा है आपका सही चल रहा है, या फिर राइट वाला सही चल रहा है, तो आप क्या कीजिएगा, इसका दूसरा जो वायर है दोस्तों, इसका आउटपुट इसमें आप लगाइए, जो नहीं चल रहा है उसमें लगाइए, जो आपका चल रहा है यहाँ से उस वाले का वायर यहाँ से हटा के आप यहाँ पे लगा दीजिए। ठीक है, फिर आप चेक कीजिए कि बज रहा है नहीं बज रहा है, फिर भी आपका साउंड अगर सही आ रहा है तो ठीक है, अगर सही नहीं आ रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से लेफ्ट राइट जो है जैसे शॉर्ट सर्किट होता है, तो इसका लेफ्ट राइट में एक चैनल इसका खराब हो जाता है। जिस चैनल पे आपको शॉर्ट लगा है उस चैनल का यहाँ से लेफ्ट राइट एक खराब हो जाता है, एक लेफ्ट या फिर राइट खराब हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आपको ये कार्ड को भी यहाँ से चेंज कर देना चाहिए, क्योंकि अगर कार्ड खराब है आप तो चाहे तो इसको शॉर्ट कर सकते हैं। यहाँ से एक जम्पर उठा के, जैसे ये वायर लगा यहाँ से यहाँ तक, तो इस तरह से यहाँ से एक जम्पर उठा के आप यहाँ इसके इनपुट में डालिए, का इसी सही है सब कुछ आपका, इसका ऑडियो बोर्ड में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। आपको यहाँ जो ब्लूटूथ कार्ड है दोस्तों यहाँ से खराब हो गया है, तो आप सिंपली उसको शॉर्ट मार के चलाने से अच्छा है उसे एक ही चैनल चलेगा। ठीक है, इससे अच्छा है कि आप इस कार्ड को ही आप चेंज कर दीजिए। ठीक है, तो इस तरीके से आपका ये फॉल्ट पकड़ में आ जाता है। ठीक है, तो आपका फिर लेफ्ट राइट का समस्या खत्म हो जाएगा दोस्तों। इसमें क्या है, थोड़ा फॉल्ट छोटा होता है लेकिन आपको समझना जरूरी है दोस्तों, नहीं समझेंगे तो आप ऐसे ही यहाँ वहाँ जहाँ तहाँ वायर लगाएंगे और दूसरा और भी खराबी आपका एम्पलीफायर में आ जाएगा। तब इसको जो जम्फर मारेंगे इससे अच्छा है कि आप उस कार्ड को ही चेंज कर दीजिए। ठीक है, अगर अब कोई मोनो दूसरा एम्पलीफायर आपको होगा उसमें उस कार्ड को अपने यूज कर लीजिएगा। ठीक है, लेकिन फिलहाल मेरा सजेशन है कि आप उस कार्ड को ही चेंज कर दीजिए, ताकि उसमें शॉर्ट सर्किट पहले से लग के जला हुआ है तो दूसरा बार भी प्रॉब्लम आ सकता है एम्पलीफायर में। ठीक है,
तो और हमिंग का जो प्रॉब्लम है दोस्तों तो आएगा, क्योंकि उसमें एक लेफ्ट राइट खराब हो चुका है, तो हमिंग तो आएगा। ठीक है, इसलिए आप उसको चेंज ही कर दें। ठीक है, अगर फिर भी आपको समझ नहीं आ रहा है दोस्तों तो कमेंट कीजिए। तो दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। फिर से मिलते हैं किसी और वीडियो में। ठीक है दोस्तों, तो बाय बाय।